अगर आप सोचते हैं कि अमेज़न ही सबसे खतरनाक है तो आप शायद अभी तक कॉन्गो के जंगल की कहानी नहीं जानते। ये सिर्फ एक जंगल नहीं, ये एक जिंदा भूल भुलैया है जिसमें अगर आप गुस्से तो खुद को ही खो बैठेंगे। कॉन्गो रेन फॉरेस्ट दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा वर्षावन जो फैला हुआ है करीब 20 लाख वर्ग किलोमीटर में। इस जंगल की इतनी गहराई है जहां आज तक इंसानी कदम भी नहीं पहुंचे। यहाँ ऐसे ऐसे जीव रहते हैं जिनका नाम आपने शायद किसी किताब में भी नहीं पढ़ा। जंगल का असली राजा बनगोरिल्ला, लाल चेहरे वाला स्नेक ईटर ईगल और एक ऐसा उभयचर जीव जिसकी त्वचा से खुद ब खुद रोशनी निकलती है, जिसका वैज्ञानिक नाम तक अब तक तय नहीं हुआ। इस जंगल के भीतर हैं 1 करोड़ से ज्यादा कीड़े मकोड़ों की प्रजातियां, 10,000 से ज्यादा पौधों की किस्में और कुछ ऐसे पेड़ जिनकी ऊंचाई 85 मीटर से भी ज्यादा। लेकिन सवाल ये है, इतना विशाल जंगल आज भी इतना रहस्यमय क्यों है? क्या यहाँ कुछ ऐसा छिपा है जिसे जानने की हिम्मत इंसान आज भी नहीं कर पा रहा? ऐसे ही और चौंका देने वाले रहस्यों के लिए सब्सक्राइब करें साइंस ज़ैप।